अगर आपके बच्चों को है बार बार खांसी और बलगम की दिक्कत, तो इस छोटी स्टेप को याद रखें। यदि आप आलू, चावल, मीठा या मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स बच्चों को खिलाते हैं तो इनमें होता है फैट जो कि बलगम बनाता है। तो उनको खिलाने के 15 से 20 मिनट के अंदर या तो गर्म पानी से गरारे करा लें या गर्म पानी पिला दें, ताकि ये गर्म पानी उस फैट को गले से क्लीन कर दे और बलगम बनने की टेंडेंसी मिनिमम हो जाए। धन्यवाद।